हेलो कहाँ से डॉक्टर ले आने तुम इधर जो हमने यहाँ डॉक्टर साहब को ले आए हैं। रुको जल्दी करो। हेलो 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 बहन की तेरी और तेरा अंतिम समय आ गया। मैं जाता हूँ। रुको जरा सबर करो। तुम्हारी बहन की जाके खांसी बदना है। सुभान अल्लाह, तुमने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। बर्बाद कर दी। मैं यमदूत हूँ। क्या करनी है? मैं इसको लेने आया हूँ। अरे मेरे बच्चे को मत ले जाओ। हेलो यमदूत से क्या कहा था? कुछ नहीं, पता नहीं तेरा योगी राम राम नाम सत्य कर दूं। वो मुझे लेने आया था। हाँ तो तेरा टाइम हो गया, चल जल्दी से। मैं नहीं जाऊंगा। क्यों नहीं गया था? इस धरती पर राज करूंगा मैं। तू धरती पर राज करेगा? हाँ। यमराज को ना छोड़ दे भला। क्या जल्दी जा। अरे